कहाँ से हैं आप? हम असम से। आसम से आप ट्रीटमेंट लेने के लिए आई, तो आपको 2 दिन हुए। 2 दिन में आपको क्या इम्प्रूवमेंट मिला है और क्या पहले दिक्कत थी, आप बताइए ज़रा। हमारी दिक्कत थी कि वो दाएं पेड़ है ना, हाँ। वो बहुत सा ज़्यादा दर्द था और झिंझिनावट, इतना झिंझिनावट कि हम ना खा नहीं सकता था, ना पी नहीं सकता था, ना और चलने में भी दिक्कत थी? हाँ, चलने की तो बहुत दिक्कत था। अब कैसा है? अभी बहुत इम्प्रूव हुआ। बहुत इम्प्रूव हुआ। हाँ, बहुत। कोई किसी तरीके का कोई ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पैसे ले लिए और नहीं ट्रीटमेंट नहीं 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 मिला? नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे विश्वास है कि मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ और एक दिन जो ट्रीटमेंट हो जाएगा तो पूरी अच्छा हो पूरी जाएगा। अच्छा हो जाएगा। तो आप और लोगों से क्या कहना चाहेंगी? मैं और लोग से ये कहना चाहूँगी कि किसी के भी ये दिक्कत है तो इधर उधर पैसा ना खर्च करके वो सीधा इधर चले आइए। ठीक है, ठीक है। तो आप ऐसी वीडियोस देखते रहिए और किसी के बहकावे में ना आए और यहाँ पर डायरेक्टली आप आएँ, ठीक है।